सबको दशहरे की हार्दिक शुभकामनाएं। और हम अब स्टार्ट करेंगे दशहरे की पूजा। और दशहरे का पूजा का साहित्य तो आ गया इधर। और दशहरे का सामान और ये सब हमारा दशहरे का सामान जो हम सेलिब्रेट करेंगे हमारे एयरक्राफ्ट के साथ। और ये लेकर आए ये आदमी। आज दशहरे के मुख्य अतिथि आने वाले कैप्टन नितिन वेल्डे, तो हम उनके साथ आज दशहरा सेलिब्रेट करेंगे। सब पीपल आर कमिंग हियर, सो एयर ट्रांस एम्प्लॉय फर्स्ट दीपक सर एंड they are the remaining all people is श्रीकांत एंड सम। हमारे एयरक्राफ्ट को थोड़ा हवे में लेंगे और उसकी प्रोसेस है अभी। तो ये हमारा एयरक्राफ्ट आ रहा है बाहर। It's look like angel bro। दो धक्का सर। तो ये धक्का दे के फाइनली हमने एयरक्राफ्ट को पोजीशन कर दिया है। Aircraft finally in his approx position and आ गए फाइनल पोजीशन का। फाइनली एयरक्राफ्ट इज इन हिज पोजीशन। सो हेलीकॉप्टर की पूजा का साइट ये आदमी कर रहा है, हार बना रहा है। ये तो जोर शोर से चल रहा है ना। टेक्निकल ऑफिसर ऑफ एयर ट्रांस सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी। इस प्राइवेट लिमिटेड के कैम आ चुके हैं यहाँ पर। सर इधर देखो, अरे वीडियो बना रहा हूँ सर। हाँ थोड़ा गौरा दिख रहा है, इधर देखो सर। अगर गलियाँ भी देंगे। He's discussing about something. Okay bro। तो हम ये अभी क्वालिटी मैनेजर के साथ एयर ट्रांस प्राइवेट लिमिटेड के। और इधर दिख रहे हैं कि क्यूएम सर ब्लॉग बना रहा सर इसलिए। हाँ सर। दशहरा मेला हुआ रहा है। टिकट मंत्र माना था क्या?
हमारा दशहरा मेला हुआ खत्म हो चुका है अभी ये हम लोग आए अभी